गोवा जाने की इच्छा है और बार बार हस्बैंड से कहना अच्छा नहीं लगता कि मुझे गोवा जाना है, तो बेस्ट आइडिया है ये फ्रिज मैग्नेट जिस पर लिखा हुआ है चल गोवा चलें। तो अगर आप इसे फ्रिज पे लगा देंगे उसके बाद आपको किसी से कहने की ज़रूरत नहीं है। बंदा जब आएगा फ्रिज में सामान लेने खाने का पीने का, उसको बार बार ये दिखेगा और कैसे न कैसे फिर वो आपको गोवा लेकर ही जाएगा, ये तो तय है। तो फिर देखिए ये मैंने कैसे बनाया है, और क्ले से बनाया है। गत्ता था छोटा, उसको काट करके उस पर लिख लिया मैंने और फिर उसके ऊपर क्ले लगाया, उसे एक्रिलिक से पेंट किया है मैंने और बस तैयार हो गया ये फ्रिज मैग्नेट। तो आपको ये कैसा लगता है हमें ज़रूर कमेंट करें। आप कमेंट नहीं करते हैं, बस देखते हैं। अच्छा लगता है तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि स्किप करने से आपको भी प्रॉब्लम होगी और हमें भी प्रॉब्लम होती है। हमें इसका बेनिफिट नहीं मिलता है और आपको क्या है कि आपका कुछ चीज़ छूट जाएगा तो फिर आपको वापस रिवाइंड करना पड़ेगा। तो उससे अच्छा है कि रिवाइंड करने से कि आप उसको आराम से देखें। और मैंने थोड़ा फास्ट मोड में बनाया है क्योंकि बहुत बड़ी वीडियो बन रही थी, कई मिनट की, उससे दिक्कत हो रही थी। कोई के पास इतना टाइम आज की डेट में है नहीं कि वो आपकी बड़ी बड़ी वीडियोस को देखें। तो हाँ, मूवी देखने के लिए बहुत टाइम होता है लोगों के पास, मूवी ज़रूर देखते हैं, बट ऐसी चीज़ों के लिए टाइम नहीं होता। वो फटाफट चाहते हैं कि मेरा देख ले कि क्या करना है कैसे करना है, तो इसलिए मैंने फास्ट मोड में बनाया है। और आपको कहीं पे भी लगे कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप अपना स्लो मोड में करके भी देख सकते हैं कि क्या किया है मैंने, और स्टेप बाय स्टेप ही है। तो आप इसको देखिए और आप अपने घर में भी ट्राई कर सकते हैं और आप हमें बता भी सकते हैं, हम आपके लिए बना देंगे। तो आप देखिए, इसको पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। और मैं चलती हूँ आप अपनी वीडियो को देखिए और हमें बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। थैंक यू सो मच।